नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कंप्यूटर वर्ल्ड चैनल में। एक और शानदार वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम अपने अपने गेमिंग पीसी में एक एक्स्ट्रा आरजीबी सीपीयू फ़ैन इंस्टॉल करने वाले हैं, जिससे ना सिर्फ कूलिंग बेहतरीन होगा बल्कि लुक भी ज़बरदस्त हो जाएगा। चलिए बिना देरी किए हुए करते हुए शुरू करते हैं। जो भी इस चैनल पे नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा लें, जिससे कि कोई भी नया वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए एंड का ये आपका आरजीबी फ़ैन है, ये इस पे इंस्टॉल होगा। ये रहा सीपीयू, ये गेमिंग सीपीयू है। इसमें थोड़ा कूलिंग इशू आ रहा है, कूलिंग करना है, इसी कारण इसको एक फ़ैन एक्स्ट्रा लगा रहा हूँ। चलिए पहले इसका ढक्कन खोल लेता हूँ। पहले चारों स्क्रू को पहले खोल लें। ये देखिए खुल गया है। देखिए ये खोलने के बाद ये आरजीबी फ़ैन है एक एक्स्ट्रा, जो कि मैं इसके सामने लगा रहा हूँ। ये देख सकते हैं। ये देखिए फ़ैन इंस्टॉल हो चुका है। अब ये लुक देखिए कमाल लग रहा है, साथ ही टेम्परेचर भी पहले से बेहतर रहेगा। गेमिंग और एडिटिंग के दौरान सिस्टम कूल रहेगा। देख सकते हैं इसका फाइनल लुक। ये हो गया है कंप्लीट। ये देखिए फुल कंप्लीट हो चुका है, कूलिंग टेम्परेचर भी कम हो चुका है। अब ये सिस्टम थोड़ा अच्छा से चलेगा। जो भी इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।